गॉड, इस बच्चे को यहाँ किसने लटका दिया? ओह माय गॉड, ओह नो नो, देखो इतने सारे जंगली जानवरों ने इसे घेर रखा है। ओह माय गॉड, ये टाइगर ने इसे घेर रखा है। ओह इस बच्चे को तो इन्होंने यहाँ पे लटका दिया। ओह माय गॉड, इसकी मम्मा कहाँ गई? ओहो, ये इसकी मम्मा रही। ओह ओह ओह, के ओह माय गॉड, बच्चा रो रहा है। ओह नो, ये देखो बच्चा लटक रहा है। ओह नो, के ओह माय गॉड, अब इस बच्चे को कौन बचाएगा? प्लीज़ मेरे बच्चे की हेल्प कर दीजिए, प्लीज़ मेरे बच्चे की हेल्प कर दीजिए। इसकी मम्मा रो रही, मेरे बच्चे को कोई लटका दिया है, प्लीज़ मेरे बच्चे की हेल्प कर दीजिए। ओहो हो, चलो इस बच्चे की हेल्प करनी पड़ेगी। ओहो देखो ये कैसे रो रहा है। के ओह नो, ये तो गिर गया बच्चा। ओहो, अब तो ये और बुरी तरह फंस गया है। ओह माय गॉड, चलो चलो चलो, देखो कितने जंगली जानवरों से घेर रखा है। चलो चलो चलो, बचाते हैं बच्चे को। ओहो हो, ओहो ये मिला मोबाइल, चलो किसी को फ़ोन करते हैं। ओहो चलो चलो चलो, हाँ हाँ, एक बच्चे को किडनैप कर लिया है कुछ जंगली जानवरों ने। आप जल्दी से कुछ भेजिए हेल्प के लिए। ओके ओके ओके, तब तक आप ये गन ले जाइए। ओहो, हमें एक गन मिल गई, चलो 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 ले चलते। भैया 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 भैया, हम आपकी ये गन ले जाएं, हमें उनको शूट करना है, इन जंगली जानवरों को मुझे शूट करना है और इस बेबी को बचाना है। देखिए कैसे रोकता है। ओह माय गॉड, ये बच्चा तो बहुत पैनिक कर रहा है। चलो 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 चलो, ओहो जल्दी, ये रही गन। वाह भैया, मैं ले जाती हूँ, बाद में मैं आपको इसे वापस कर दूंगी। ओके चलो चलो, इन सबको शूट, इस बच्चे को छोड़ दो वरना मैं तुम सबको शूट कर दूंगी। ये सबसे पहले इस जेब्रा को मारते हैं। ओ ये गिरा, इसके साथ ये एलिफेंट भी गिर गया। भैया एक गोली और दे दो, दो ढेर हो गए हैं, दो को और ढेर करना है। ओहो मैडम ले जाइए, ये लीजिए ये लीजिए। ओहो हो, ओह चलो चलो जल्दी बच्चों, गोली भरते हैं इसमें, वेट। ओह चलो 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 बच्चों, ये देखो, ओहो ये गन, ये वाली गोली नहीं सही है, चलो दूसरी गोली ले लेते हैं। ये वाली गोली लोड करते हैं। ओहो ये देखो, गोली लोड हो गई। ओह ये, चलो चलो, ये देखो बच्चा अभी भी रो रहा है, खूब पैनिक कर रहा है। के ओह माय गॉड, ये देखो अब इस टाइगर को शूट करेंगे हम सब। ये शूट कर दिया। और अभी भी दो जंगली जानवर बाकी हैं। ये दो जंगली जानवर कौन से हैं? ओहो ये तो जंगली कैमल है और ये गैंडा है और इसकी मम्मा भी रो रही है, मेरे बच्चे को बचा लो, मेरे बच्चे को बचा लो। ओहो ये बच्चा भी रो रहा है, के चलो बचाते हैं, एक गोली और मांग के ले आते हैं। भैया एक गोली और ले जाएं हम? हाँ हाँ ले जाइए, और जल्दी से उन जंगली जानवरों को शूट करके उस बच्चे को बचा लाइए। ओके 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 ओके, वेट, ये देखो गन लोड हो गई। चलो चलो चलो, इस टाइगर को तो हमने ढेर कर दिया, अब इस गैंडे की बारी है। ओहो ये देखो, इस गैंडे को मारते हैं। ओह नो, ये इससे नहीं मरा, चलो इसे बंदूक से मार देते हैं। डिंग डिंग डिंग, ओ ये गिरा, ये कैमल को हमने गिराया। ये चलो इस बच्चे को बचाते हैं। ये मैं बहुत खुश हुआ, मैं बच गया, मैं बच गया, मैं बच गया। ओहो बच्चे, तुम यहाँ अकेले क्या कर रहे थे? तुम अपनी मम्मा को छोड़कर इधर कैसे आ गया? तभी तुम्हें ये जंगली जानवरों ने पकड़ लिया था। मैं तो बहुत खुश हूँ। ओहो मुझे बचा लिया। चलो चलो चलो, तुम अपनी टोकरी में चले जाओ। वाह तुम कितने प्यारे लग रहे हो, ये मुझे बहुत मजा आ रहा है। ये देखो मम्मा, आपका बेबी बच गया, आप जाओ उसके साथ। ओहो ये अपने बेबी के साथ बैठ जाओ इस टोकरी में। ओहो दोनों कितने खुश हैं। वाह कितने खुश हैं। चलो इन्हें पहुंचा देते हैं। ओहो हो, चलो चलो चलो, इस बच्चे को दे देते हैं। ओहो इस बच्चे के लिए ये देखो इतने सारे खिलौने। ये लो बच्चे, गुनगुना खेलो। ये लो मम्मा, अपने बेबी को दे दीजिए। ओके, ओह एक गुनगुना और मिला, चलो ये भी दे देते हैं बेबी को। ले लो बेबी, तुम बाहर निकल के खेल सकते हो, तुम्हें यहाँ पे बहुत अच्छा लगता है ना। इसकी मम्मा भी बैठ गई साथ में। ओहो ये तो लेट गया, चलो ये वाला भी दे देते हैं। ये लो, ये तो कम अच्छा बज रहा है, ये वाला ज़्यादा बेटर है। ये खेलो बेबी। वाह चलो मम्मा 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 मम्मा, मुझे वो भी चाहिए। ये क्या है? ओहो चलो इसे चला के देखते हैं ये क्या है। इस बच्चे को दिखाते हैं। रुक जाओ बेबी, हम तुम्हारे लिए चला रहे। के मुझे तुरंत दिखा। ओके ओके वेट बेबी, दिखा रहे हैं, हमें इसे लगाना पड़ेगा सबसे पहले। ओके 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 वेट। ये देखो बेबी, रो नहीं, चुप हो जाओ। देखो ये लगा दिया हमने। अच्छा ये एक लट्टू है, चलो इसे नचा के देखते हैं। ये वाह
बहुत अच्छे, बहुत प्यारा है। वाह ये देखो ये इधर आ गया। वाह हाँ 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 हाँ, मुझे तो बहुत मजा आया। थैंक यू मम्मा। ओके चलो चलो अब चलते हैं हम लोग घर पे। बाय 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 बाय।